बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। प्यारे दोस्तों, आज अल्हम्दुलिल्लाह से जुमेरात का दिन है। आज आप सब दोस्तों की दुआओं के साथ और अल्लाह ताला के रहम व करम और फजल के साथ जुमेरात की आपको एक स्पेशल ऑफ़र देने वाले हैं, क्योंकि आपको पता है हफ़्ते में हम हर बार कोशिश करते हैं अपने बड़ी पट्टें दिखा रहा हूँ आपको जो करारशुदा पट्टें, और इसके बाद 4 पट्टें आपको दिखानी है, वो तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह से 1 से 1.5 महीने के अंदर क्रास होना शुरू कर देंगी। ये 8 पट्टें ये हैं, टोटल 12 की लाट आपको दिखानी है। दांतों में माशाल्लाह से सारी की सारी दांतों में सारी 2 दांत हैं, 1-2 जो होंगी तकरीबन इसके अंदर खीरी होंगी, बाकी 4 जो है ना वो भी खीरी हैं। एक एक करके अपने दोस्तों को जानवर दिखाता हूँ। पहले वो जो 4 फीमेल हैं वो भी आपको दिखाऊंगा इंशाल्लाह से। वीडियो हमारी कंप्लीट देखनी। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो, आपने हमारे यूट्यूब चैनल शाहज़ेब गोट फार्म को ज़रूर सब्सक्राइब करना है और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है। इंशाल्लाह से आपका भाई आपके लिए मज़ीद अच्छी और न्यू वीडियो लेकर आता रहेगा। बाकी मेरे दोस्तों, माल लेना या ना लेना एक नसीब की बात होती है। दिल खोल कर लाइक करें और एक बार हमारे फार्म का विज़िट करें। इंशाल्लाह से आपके लिए हमेशा अच्छी और न्यू वीडियो लेकर आते रहेंगे। ये 50 बकरियों में से मैंने छांटी करके ये बकरियां निकाली हैं, इसलिए निकाली हैं ताकि और भी लोग वीडियो बनाते हैं, आपको पता है। लेकिन आपका भाई जब आपके लिए वीडियो बनाता है ना, एक एक करके और मेहनत करके, चाहे हमारे पास 10 जानवर हो 20 जानवर हो, हम कोशिश करते हैं अपने दोस्तों को एक एक करके जानवर दिखाएं। अभी वो 4 फीमेल जो छोटी हैं वो भी दिखाता हूँ, फिर इनमें से एक एक करके जानवर दिखाऊंगा। वीडियो हमारी कंप्लीट देखनी है। सस्ता पैकेज होगा मेरे प्यारे भाई, क्योंकि आपको पता है कुर्बानी की वजह से रेट बहुत ही सस्ता जा रहा है। अभी आपको दिखाता हूँ, ठीक है मेरे भाई। अच्छा दोस्तों, ये माशाल्लाह से आपको इनके हवाने वगैरह दिखा देता हूँ। ये आप लोग चेक कर लेना। ये नंबर 1 पे आ रही है, 2 नंबर, 3 नंबर, और ये 4, और ये 5, 6, 7, और ये दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह से 8 नंबर पे। ये 8 फीमेल ये आप लोग चेक कर सकते हैं। बिल्कुल ही ज़बरदस्त रोड क्लास चीज़ें। जो 4 दिखानी पहले वो भी आपको दिखाता हूँ वीडियो में, उसके अंदर आपको एक एक करके भी दिखाऊंगा। वीडियो हमारी कंप्लीट देखनी है। ये देखें मेरे प्यारे दोस्तों, इस चीज़ का शौक़ करें, ख़ुद भी कारोबार करें अपना, और अपने आने वाली नस्ल के बारे में सोचें, क्योंकि किसी का ये आपकी मोहताजी नहीं है, आपका एक अपना कारोबार है अल्हम्दुलिल्लाह से, ठीक है मेरे प्यारे भाई। अपने कारोबार करने में एक मज़ा ही अलग है, किसी की मोहताजी करने से बेहतर है अपना कारोबार करें। दुबई सऊदीया में जाते हैं, कतर में जाते हैं लोग 10 लाख, 12 लाख, 15 लाख लगा के जाते हैं। यहीं आप लोग 3-4 लाख लगा के कम सिरे से स्टार्ट करें। मैं ये नहीं कहता कि आप एक साथ ले लें, अगर आप इसमें से 2 लें, 4 लें, 5 लें, वो भी आपको मिल जाएंगे। अभी मैं दूसरी 4 आपको दिखा के फिर एक एक करके बड़ी दिखाता हूँ, फिर 4 वो वाली भी दिखाऊंगा। दोस्तों ये 4 फीमेल माशाल्लाह से ये खड़ी हैं। अभी इनको तकरीबन क्रास होने में 2 महीने लगेंगे, तकरीबन 1.5 महीना, क्योंकि हम इनका भी बता दीजिए क्रास है, लेकिन झूठ बोलना हमारी आदत नहीं है। ये देखें प्यारी चीज़ें माशाल्लाह से, बिल्कुल ही खूबसूरत। इसके साथ अगर आप लोग कहेंगे एक मेल आपको एक डाल देंगे, इसके अंदर हैं। वैसे ये 4 फीमेल हैं और इनका भी रेट आपको पहले बता देता हूँ। जो भाई पहले रब्ता करेगा पहले इनका रेट बताता हूँ, फिर वो वाली एक एक करके दिखाता हूँ, ताकि ये फिर वीडियो ज़्यादा लंबी ना बने। दोस्तों वैसे तो इनका रेट था 1 लाख रुपए, लेकिन ये 1 लाख नहीं है। आज आपको मुनासिब रेट दूंगा। जो भाई पहले रब्ता करेगा ना, इंशाल्लाह से ये आपको मिल जाएंगे। ये आपको फाइनली सेट जो मिलेगा ना, ये आपको 22,000 के हिसाब से मिलेगा। अगर चारों कोई भाई एक साथ लेगा ना, मज़ीद भी आपको ऊपर वाला 3,000 डिस्काउंट होगा। ये 85,000 रुपये मिलेंगी। ये 4 फीमेल। ये 2 नंबर पे आ रही है, वो वाली दिखाओ यार दोनों, और ये आ रही है नंबर 3 पे, क्योंकि हमारा फोकस बड़े पे जानवरों पे है, वो आपको एक एक करके दिखाते हैं। ये उसी तरह की तैयार होंगी मेरे भाई अल्हम्दुलिल्लाह से। ये आप लोग चेक कर लें। अभी ये आ रही है नंबर 4 पे। ये 4 मिलेंगी आपको फाइनल अगर एक साथ लोगे ना, ये 85,000 के अंदर फाइनल मिलेंगी डिस्काउंट के साथ। ये चारों आपने जानवर चेक कर लिए मेरे भाई अल्हम्दुलिल्लाह से। आप लोग चेक कर लें इनकी क्वालिटी और इनकी खूबसूरती। अभी पीछे में चल के आपको एक एक करके बड़ी बकरियाँ भी दिखाता हूँ। ये चला फिरा के भी दिखाऊँगा इंशाल्लाह से। दोस्तों माशाल्लाह से ये आ रही है नंबर 1 पे फीमेल आ रही है। इस बकरी की क्वालिटी देख लें और इसकी खूबसूरती आप दोस्तों के सामने, बहुत ही नायाब और उठ क्लास चीज़ है माशाल्लाह से। इस तरह की बकरियां रखें मेरे प्यारे भाई। यही बकरी जब 2-2 बच्चे दे देगी ना, अल्हम्दुलिल्लाह से आपकी बकरी नॉर्मली आप लोग लाख की ना बेचें, 80 की भी ना बेचें मेरे प्यारे भाई। 2 बच्चों के साथ 70 की तो आराम से बिकती है ना, या नहीं बिकती। या आने वाली जो नस्ल है आप उनकी खुद तैयार करें। यह नंबर 1 पे आ रही है मेरे प्यारे दोस्तों। गोट फार्मिंग करना हमारे प्यारे नबी पाक की सुन्नत है अल्हम्दुलिल्लाह से। उनसे पहले भी जितने पैगंबर गुजरे हैं सब ने बकरियाँ रखी थी। आप लोग भी बकरियाँ रखें। बकरी रखने से घर में बरकत होती है, कारोबार में भी बरकत होती है। ये मैं अपने कारोबार करने के लिए नहीं कह रहा हूँ, ये मेरे प्यारे भाई आप लोग रिकॉर्ड चेक कर लें किसी भी, यानी कि ये तो इसका जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान पाक में भी फरमा दिया है, हदीसों में भी फरमा दिया। बकरी माशाल्लाह से बड़ी अल्हम्दुलिल्लाह। लंबी वीडियो इसलिए बनाते हैं ताकि आपको हर चीज़ सही नज़र है। मैं अभी करीब से देखूँ, ये दूर से जानवर दिखा रहा हूँ, ये देखें। ये चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ मेरे भाई। मैं कहता हूँ आप लोग अच्छी चीज़ लें और अच्छी चीज़ की तैयारी करें। ये आ रही है नंबर 2 पे।
3 नंबर वाली ले आए यार। दोस्तों माशाल्लाह से ये आ रही है नंबर 3 पे फीमेल। ये भी आप लोग चेक कर लें, बिल्कुल ही ज़बरदस्त और आउट क्लास चीज़ है। मेहनत करते हैं, इनको सजाते हैं, जैसे दुल्हन सजती है ना, अल्हम्दुलिल्लाह से हम भी इनको वैसे सजाते हैं यार। जानवर को सजाना भी अच्छी बात है, खूबसूरती आती है जानवर के अंदर माशाल्लाह से। और जैसे सजा के अभी हम वीडियो बना रहे हैं ना, ये वैसे ही आपके लिए भेजेंगे। यार ये नंबर 3 पे 4 नंबर वाली ले आया यार। ये देखें नकोड़े और इनकी क्वालिटी और इनकी खूबसूरती। 4 नंबर वाली दिखाओ यार। ये आ रही है मेरे प्यारे दोस्तों नंबर 4 पे। वीडियो कंप्लीट देखनी है, आपको चला फिरा के भी दिखाऊंगा, इंशाल्लाह से आपको मज़ा आएगा। ये आ रही है नंबर 4 पे। तो अभी आपको 5 नंबर वाली दिखाता हूँ। ये जुमेरात की एक आपको स्पेशल ऑफ़र देने वाला हूँ मेरे प्यारे भाई, अल्हम्दुलिल्लाह से। इनका रेट भी आपको बता देता हूँ, जो खुश नसीब भाई होगा ना, इंशाल्लाह से आपको मिल जाएगी। ये आ रही है नंबर 5 पे। तो मेरे प्यारे भाई ना तो 35 है ना तो 32 है, बिल्कुल ही मुनासिब रेट। ये भी फाइनल आपको मिल जाएंगी। ये 30,000 के हिसाब से फाइनल रेट होगा, इसके अंदर कमी पेशी नहीं होगी। अगर आप लोग कहते हैं कि शादी पे इनका ब्रीडर भी मज़ीद डाल दें तो वो भी डाल दूंगा, यानी कि नेक्स्ट आप लोग जब इनको क्रॉस करवाओ। तो बाकी अल्हम्दुलिल्लाह से दोस्तों आ रही है नंबर 5 पे। अभी आपको 6 नंबर वाली दिखाता हूँ। दोस्तों माशाल्लाह से ये आ रही है नंबर 6 पे फीमेल। इस बकरी की भी क्वालिटी देख लें और इनकी खूबसूरती आप दोस्तों के सामने। अल्हम्दुलिल्लाह से ये 6 जानवर आ चुके हैं। अभी 7 नंबर और 8 वाला दिखा के फिर आपको जानवर चला फिरा के दिखाता हूँ। ले आ यार अपने दोस्तों के लिए ले आ। ये देखें, हम देखें 10 जानवर 12 की वीडियो लगाई है, तकरीबन 4 बंदे मेहनत कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह से इसलिए मेहनत कर रहे हैं ताकि आपको अच्छी से अच्छी चीज़ दें और आप लोग अच्छी चीज़ की सिलेक्शन कर सकें। ये 7 पे आ चुकी है। अभी आपको दोस्तों 8 नंबर वाली दिखाता हूँ। ये देखें ओरिजिनल गुलाबी चीज़ें। तो उम्मीद करते हैं मेरे दोस्तों को आज की मेरी वीडियो पसंद आई हो। आपने मेरे यूट्यूब चैनल शादेब गोट फार्म को ज़रूर सब्सक्राइब करना है और लाइक करना है। मज़े की बात है, सारी हेल्दी है मेरे भाई। कोई नुक्स वाला जानवर होगा वो हमारा होगा, बीमार होगा हमारा होगा, गारंटी होगी। आप लोग बाकी कार्गो करवाना चाहें पूरे पाकिस्तान के अंदर, कार्गो के जो डिलीवरी चार्जेस हैं वो तकरीबन 700 से लेके 1000 रुपये तक हैं। कहीं ऐसा इलाका होता है जहाँ गाड़ी वाला 1000 लेते हैं, नहीं तो अमूमन 800 या 1000 रुपये लेते हैं। 8 जानवर टोटल 12 हैं, ठीक है मेरे प्यारे भाई। ये आपको रेट मिल गए हैं। अभी मैं आपको एक सारे जानवर एक साथ चला